आइए आज हम बनाते हैं बचे हुए चावल से पापड़। तो इसे बनाने के लिए 2 कप हम चावल लेंगे, उसे मिक्सी के जार में डाल के 2 गिलास पानी डालेंगे। अब इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे और इसमें 1 चम्मच मंगरेल और स्वाद अनुसार नमक डाल के हम इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम एक पॉलीथिन लेंगे, उस पे 1-1 चम्मच बैटर डाल के सारे पापड़ को बना लेंगे और इसे 2 दिन तक धूप में सुखा लेंगे। अब हमारा पापड़ इस तरह से बनके तैयार है। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें तेल गरम करेंगे और सारे पापड़ को फ्राई करके हम निकाल लेंगे। अब हमारा चावल का पापड़ बनके तैयार है।